हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मॉम्स नेस्ट। बच्चे के लिए सर्दी खांसी बहुत ही नॉर्मल बात होता है। साल भर में कितना बार बच्चे बीमार पड़ जाते हैं। बार बार सर्दी खांसी होना भी कुछ अच्छी बात नहीं है। बार बार सर्दी खांसी होने से बच्चा बहुत कमजोर हो जाता है और उन लोग का प्रॉपर ग्रोथ भी नहीं हो पाता है। और सबसे बड़ी बात, हम 1 साल से छोटे बच्चे को एंटीबायोटिक नहीं भी दे सकते हैं। इसलिए हमको क्या करना चाहिए जिससे बच्चे को आराम मिले और बच्चा जल्दी ही रिकवरी करे। चलिए आज हम इस टॉपिक पर ही बात करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको एक रिक्वेस्ट, आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर लीजिए और हमारे मॉम्स नेस्ट फैमिली में ज्वाइन करिए। मैं इसे अच्छे इन्फॉर्मेटिव वीडियो हर वीक लेके आती हूँ जो आपके लिए और आपके बेबी के लिए बहुत फायदा होगा। इसीलिए प्लीज जल्दी सब्सक्राइब कीजिए। जो बच्चा को कोल्ड और कफ होता है, बच्चा कितना परेशान हो जाता है। उन लोग ठीक से खाना नहीं खा सकते हैं और ठीक से सो भी नहीं सकते हैं। इससे कि उनको सांस लेने में भी उनको तकलीफ होता है। इसीलिए उन लोग बहुत रोते हैं। इसीलिए आपको पेशेंसली हैंडल करना चाहिए उस टाइम में और उनको ढेर सारा प्यार देना है। आज हम एज के हिसाब से उन लोग का कैसे ट्रीटमेंट करेंगे उसके बारे में बात करेंगे। पहले जो कैटेगरी आता है 0 से लेके 6 मंथ तक। उस टाइम आपका बेबी को सर्दी और खांसी हुआ है तो आपको क्या करना चाहिए। उस टाइम बच्चा बहुत ही छोटा होता है। ब्रेस्ट मिल्क को छोड़ के हम और कुछ दे ही नहीं सकते हैं। इसीलिए आप बार बार उसको ब्रेस्ट फीडिंग कराइए और आपका बच्चा को हाइड्रेट रखिए। आपको तो पता है ब्रेस्ट मिल्क में एंटीबॉडी रहता है जो बेबी का इम्यूनिटी पावर बढ़ाता है। ब्रेस्ट मिल्क आज ए मेडिसिन की तरह काम करता है। इसीलिए आप और कुछ आपको देना नहीं है। आप जितना बार हो सकता है आप उसको ब्रेस्ट फीडिंग कराइए। जो सेकंड चीज आपको करनी है, यूज नाजल सलाइन ड्रॉप्स। सर्दी के टाइम में बच्चा का नाक ब्लॉक हो जाता है। उन लोगों को ठीक से सांस लेने में प्रॉब्लम होता है, स्पेशली जब उन लोग फीडिंग करते हैं। इसीलिए फीडिंग से 15 मिनट से पहले 3 से लेके 5 ड्रॉप सलाइन सोल्यूशन आपका बेबी का नाक में डाल दीजिए। देखना 1-2 मिनट में उसका ब्लॉकेज खुल जाएगा और बच्चा बहुत अच्छे से फीडिंग कर पाएगा। सलाइन सोल्यूशन मार्केट में बहुत सारा ब्रांड में अवेलेबल है। आप कोई भी एक ब्रांड यूज कर सकते हैं और आप घर में भी उसको बना सकते हैं। मगर मैं रिकमेंड करती हूँ कि आप बाहर से खरीद के ही आप यूज करिए, क्योंकि वहाँ पे बाहर से खरीदने से इन्फेक्शन का चांसेस कम रहता है। सलाइन सोल्यूशन में कुछ भी नहीं होता है, सॉल्ट है और वाटर है। इसमें कोई भी हार्मफुल चीज नहीं है। आप बेशक आपके बच्चे के साथ यूज कर सकते हैं, उसमें कोई भी रिएक्शन भी नहीं होता है। स्पेशली जब न्यूबॉर्न बेबी होता है, डॉक्टर उसको ही रिकमेंड करते हैं कि डेली एटलीस्ट 1 मंथ तक उसको यूज करने के लिए। जो नेक्स्ट स्टेप आपको फॉलो करनी है, मसाज मस्टर्ड ऑयल और गार्लिक। इसमें आप एक कटोरी में 1/2 कप सरसों का तेल लीजिए, उसमें 5-6 लहसुन डाल के उसको बॉईल होने के लिए रख लीजिए। बॉईल आपको तब तक करना है जब तक लहसुन का कलर ब्राउन हो जाए। ठंडे होने के लिए उसको कुछ टाइम के लिए छोड़ दीजिए। जब ऑयल स्लाइटली वार्म होगा, उस ऑयल को लाके आपका बच्चा का हाथ में, पैर में और छाती में अच्छे से धीरे धीरे मालिश कीजिए। मसाज करने के बाद आप उसको सॉक्स और कैप पहना लीजिए। एक चीज आपको ध्यान देना है, आप हवा से उसको दूर रखना है जब आप मसाज कर रहे हो तो एटलीस्ट 2 घंटे के लिए। 2 घंटे के बाद आप फैन यूज कर सकते हो, नहीं तो वो रेमेडीज काम नहीं करेगी। वो बहुत इफेक्टिव रेमेडीज है। जब भी मेरे बेटी को कोल्ड होता है तो मैं वो चीज करती हूँ। वो बहुत ही इफेक्टिव है। आप एक बार यूज करो, आपको खुद ही पता चल जाएगा और ठंड से आप जल्दी ही रिकवरी करेंगे। जो नेक्स्ट पॉइंट है, ह्यूमिडिफायर। और एक चीज आप कर सकते हैं, मार्केट में जो ह्यूमिडिफायर मिलता है उसको लाके आप आपके बेबी के रूम में लगा सकते हैं। बेबी सोने से 15 मिनट से पहले उसके रूम में ह्यूमिडिफायर चलाना है। ऐसे करने से बच्चे को सांस लेने में कोई प्रॉब्लम नहीं होता है और उसका ब्लॉकेज ठीक हो जाता है। उसका ऑल्टरनेट में और एक इजी और चिप मेथड है, उसको भी आप फॉलो कर सकते हैं। आपके घर में गीजर है तो गीजर को गर्म होने तक छोड़ लीजिए। एक बार पानी गर्म हो जाएगा तो बाथरूम का नल को खोल दीजिए 15 मिनट तक और अंदर से दरवाजा बंद कर दीजिए। देखना 15 मिनट के बाद आप जब दरवाजा खोलोगे तो टोटल रूम स्टीम में भर जाएगा। उस टाइम आप आपका बेबी को लेके बाथरूम में 5-10 मिनट के लिए खड़ी करना है और उसके साथ खेलना है। बेबी उस स्टीम को लेगा तो ऑटोमेटिकली उसका ब्लॉकेज जो होगा वो खोल जाएगा और
बच्चा को बहुत ही आराम मिलेगा। जो नेक्स्ट पॉइंट आपको करनी है, लहसुन और अजवाइन की पोटली। अजवाइन में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी रहता है जो कफ को निकालने में हेल्प करता है और ब्लॉकेज को भी। तावा में 2 चम्मच अजवाइन लीजिए, उसमें 4 टुकड़ा लहसुन डाल के उसको गर्म कीजिए। एक बार वो ठंडा होने के बाद एक मुस्लिम कपड़ा में लेके उसको टाइट में बांधना है। उसको उस पुतली को आप बेबी जहाँ पर सोता है उसके आसपास में ही रखना है। ऐसे करने से बच्चा का जो ब्लॉकेज होता है वो ठीक हो जाता है और उसको बहुत ही आराम मिलता है। जो नेक्स्ट स्टेप आपको फॉलो करना है, बच्चे को सोने के टाइम में थोड़ा हल्का सा ऊपर करके सुलाना है। इसीलिए आप कोई पतला सा कपड़ा या ब्लैंकेट नहीं तो पिलो यूज कर सकते हैं। ऐसे करने से बेबी को सांस लेने में प्रॉब्लम नहीं होता है। वो तो था 0 से लेके 6 मंथ बच्चे के साथ क्या करना चाहिए। अभी हम बात करेंगे 6 से लेके 12 मंथ बच्चे के साथ हम क्या करेंगे। ऊपर में जो भी पॉइंट्स आपको बताई हूँ उसको आप करना है, उसके साथ साथ और भी आप कुछ ऐड कर सकते हैं। आपका बच्चे 8 महीने से बड़ा हो तो आप उसको चिकन सूप या वेजिटेबल सूप दे सकते हैं। गरम गरम सूप पीने से उसका जो कफ है वो निकल जाएगा। और एक चीज आप भी कर सकते हैं, आपका बेबी फॉर्मूला ले रहा है तो उस फॉर्मूला मिल्क को थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का गर्म करके उसको दीजिए। उसका गला का जो इन्फेक्शन है उसमें ठीक हो जाएगा। जो नेक्स्ट रेमेडी से बासिल वाटर या तुलसी की पानी, उसमें आपको क्या करना है, 5-6 तुलसी का पत्ता लीजिए, उसमें हाफ कप पानी डाल के उसको बॉईल कीजिए। आपको तब तक बॉईल करना है जब तक पानी हाफ ना हो जाए। जब पानी हाफ हो जाएगा उस पानी को ठंडा होने के लिए छोड़ दीजिए। उस पानी को आप दिन भर में 3 टाइम आपका बेबी को दीजिए। देखना बहुत इफेक्टिव है और जल्दी ही आपका बेबी रिकवरी हो जाएगा। और आपका बच्चा 1 साल से बड़ा है तो ऊपर में मैं जितना भी टिप्स बताई हूँ उसको आप फॉलो कर सकते हैं। उसके बाद आप और कुछ मैं ऐड करूंगी उसको भी आप कर सकते हैं, जैसे कि अदरक का जूस एंड हनी। अदरक बहुत अच्छा होता है कोल्ड के लिए, स्पेशली जिसका थ्रोट और रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन होता है। आप 1 चम्मच अदरक का जूस लीजिए और उसमें हाफ चम्मच हनी डालिए। उसको आपको दिन में 2 टाइम्स ही देना है, उससे ज्यादा बिल्कुल भी नहीं देना है। जो नेक्स्ट होम रेमेडी से अदरक, तुलसी और हनी, उसमें आपको हाफ चम्मच अदरक का रस लेना है, हाफ चम्मच तुलसी का रस लेना है और हाफ चम्मच हनी मिक्स करके दिन में 2 टाइम्स आपको बच्चा को देना है। और एक बात आपको ध्यान रखना है, घर में किसी को ठंडा खांसी हुआ है तो उसको बच्चे से दूर रखिए। और एक बात, बच्चा क्रॉल कर रहा है या बाहर खेल रहा है तो आप जब खेल के आए तो आप हाथ और पैर को अच्छे से साबुन से धोना है, नहीं तो आप सैनिटाइजर से भी धो सकते हो। इससे आपको छोटी छोटी प्रिकॉशन लेना है। इससे करने से आपका बच्चा बहुत कम बार बीमार पड़ेगा। हम आपको जितना उपचार बताए हैं उसको 7 दिन तक करिए। 7 दिन तक आपका बच्चा का कोई भी इम्प्रूवमेंट नहीं हो रहा है या उसके बीच में उसको बुखार आ रहा है तो आप जरूर डॉक्टर को कंसल्ट करके मेडिसिन दीजिए। होप इस वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। मैं इससे अच्छे और इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेके आऊंगी हर वीक, इसीलिए आप बेल आइकन को प्रेस करिए। मैं जब भी वीडियो डालूंगी आपके पास नोटिफिकेशन चला जाएगा और आप सबसे पहले मेरा वीडियो देख सकते हैं। चलिए आज के लिए इतने ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग मॉम्स नेस्ट।